है जाते हुए लम्हों, जरा ठहरो, जरा ठहरो, जरा ठहरो, मैं भी तो चलता हूँ, जरा उनसे मिलता हूँ, जरा उनसे मिलता हूँ, जरा उनसे। अपनी तो वही कहानी, एक राजा एक रानी। बस जवानी ने प्यार को आवाज दी और प्यार ने फूल कमर को। देखो जी, मेरे उनके बारे में ऐसे कुछ न कहना। इसी के साथ आपके बीच में झारखंड के मशहूर रिमिक्सर आशीष भाई आपको बहुत भयानक साउंड चेक सुनाने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत बढ़िया, बेस चेक कंप्लीट। अब बिट चेक करते हैं। बिट चेक कंप्लीट। अब हम वोकल को चेक करते हैं। उनके चेहरे की नरमियां, उनकी जुल्फों की ये बदलियां, उनकी आंखों के रोशन दिए। वेलकम एवरीबॉडी, दिस इज द डीजे आशीष झारखंड। यहाँ पर आए हुए सभी अतिथियों का हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। इसी के साथ मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस प्रस्तुति में भयानक बेस के साथ वाइब्रेशन भी शामिल है। मैं अपने सभी भाइयों से अनुरोध करना चाहता हूँ, थोड़ी उचित दूरी बनाए रखें। डीजे आशीष झारखंड।
आशीष आशीष झारखंड झारखंड डीजे आशीष आशीष झारखंड झारखंड DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix. DJ